نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر۔ پچھلے جمعے کو فتنہ ارتداد کے تعلق سے کچھ باتیں میں نے آپ کے سامنے عرض کی تھیں اور اس فتنے سے کس طرح ہم مقابلہ کر سکتے ہیں اور کس طرح اپنی آنے والی نسلوں کو بچا سکتے ہیں، اس تعلق سے بھی کچھ باتیں میں نے عرض کی تھیں۔ انہی میں ایک بات یہ بھی تھی کہ ہم اپنے گھروں میں اپنے بچوں کی تعلیم و تربیت کے لیے سنجیدہ ہوں اور اس پر اپنے بچوں پر کام کریں، ان کی اسلامی تربیت ہو، ان کا ذہن اسلامی بنے، انہیں دین کے احکام و مسائل بتائے جائیں اور دین اسلام کی محبت ان کے دلوں میں ڈالی جائے، یہ ماں باپ کی ذمہ داری ہے۔ اسی طرح یہ بات بھی مسلم نوجوانوں کو جاننی چاہیے، لڑکے ہوں یا لڑکیاں، کہ کسی بھی مسلمان کے لیے غیر مسلم سے، مشرک سے نکاح جائز نہیں ہے۔ قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے اس بارے میں واضح حکم دیا ہے، وَلَا تَنْكِحُ الْمُشْرِكَاتِ حَتَّى يُؤْمِنْ وَلَأَمَةٌ مُؤْمِنَةٌ خَيْرٌ مِّن مُشْرِكَةٍ وَلَوْ أَعْجَبَتْكُمْ وَلَا تُنْكِحُ الْمُشْرِكِينَ حَتَّى يُؤْمِنُوا وَلَعَبْدٌ مُؤْمِنٌ خَيْرٌ مِّن مُشْرِكٍ وَلَوْ أَعْجَبَكُمْ أُولَئِكَ يَدْعُونَ إِلَى النَّارِ واللہ يدعو الى الجنۃ والمغفرۃ باذنہ۔ اللہ تعالیٰ نے عورتوں سے فرمایا کہ تم کسی بھی مشرک سے نکاح نہ کرو، تمہارے لیے وہ ایماندار غلام بہتر ہے آزاد مشرک سے، اور جب تک کوئی مشرک شرک سے توبہ کر کے ایمان نہ لے آئے اس وقت تک تمہارے لیے جائز نہیں ہے کہ تم اس سے نکاح کرو۔ اسی طرح مردوں کو بھی خطاب کر کے فرمایا کہ تمہارے لیے کسی مشرکہ عورت سے نکاح جائز نہیں ہے یہاں تک کہ وہ اسلام قبول کر لے۔ تمہیں لڑکوں کو کہا جا رہا ہے، لڑکیوں سے بھی کہا جا رہا ہے کہ تمہیں وہ کتنے ہی اچھے کیوں نہ لگتے ہوں، کتنی ہی اچھی چیز تمہیں کیوں نہ نظر آتی ہو کہ صاحب یہ بہت اچھے لوگ ہیں، ایسے لوگ ہیں، ویسے لوگ ہیں، کیسے ہی ہوں، لیکن جب تک وہ ایمان نہ لائیں ان سے تمہارے لیے نکاح جائز نہیں ہے۔ اور اخیر میں اللہ رب العالمین نے دو باتیں اور بیان کی ہیں، فرمایا اولئک یدعون الی النار، یہی ہیں وہ لوگ جو تمہیں جہنم کی طرف بلاتے ہیں، یعنی غیر مسلم مشرکہ مرد ہو، مشرکہ عورت ہو یا مشرک مرد ہو، وہ تمہیں جہنم کی طرف بلاتے ہیں۔
और ये वाक़यात हमने मुल्क में देखे भी हैं कि ऐसे लोग कि जिन्होंने गैर मुस्लिम औरतों से शादियां की, उनके मरने के बाद उनमें कितने लोग ऐसे हुए हैं जिनको जलाया गया, इसी दुनिया में वो आग में चले गए। आखरत में तो जो होना है वो होगा, लेकिन दुनिया ही में आग में चले गए। तो अल्लाह फरमाता है उलाएक यदउन इलन नार, यही हैं वो लोग जो तुम्हें आग की तरफ बुलाते हैं। वल्लाहु यदउ इलल जन्नति वल मग़फिरति बिइज़्निही, और अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हें जन्नत की तरफ बुलाता है। तो हमें अल्लाह ताला की पुकार पर, उसकी दावत पर तवज्जो करनी चाहिए, और उसी में हमारे लिए दुनिया और आखरत का फ़ायदा है। तो ये उसूल और ये ज़ाबता हमें अपने बच्चों को बहुत तवज्जो के साथ बताना है, उनको पढ़ाना है, उनको सिखाना है कि वो किसी भी हाल में गैर मुस्लिम मुशरिका औरत या मुशरिक मर्द से शादी ना करें, ये इस्लाम में जायज़ नहीं है। इसके अलावा हमारे लिए जो ज़रूरी है, मैंने स्कूलों का ज़िक्र किया था, कॉलेजेस का ज़िक्र किया था, वो तो हैं ही ज़रूरी कि हमारे सेपरेट इदारे हों जहाँ हमारी बच्चियाँ इस्लामी माहौल में हिजाब के साथ आला से आला तालीम हासिल कर सकें। लेकिन उससे पहले मकातिब, मकतब की जमा है मकातिब, मकतब कहते हैं इस्लामी स्कूल को, जो किसी ज़माने में हर मस्जिद में हुआ करते थे। आप अगर अपनी तारीख पढ़ेंगे मुत्तहिदा हिंदुस्तान की 47 से पहले की, तो उनमें आपको ये बात मिलेगी कि हर मुस्लिम मोहल्ले की मस्जिद में या मस्जिदों में मकातिब कायम थे, स्कूल कायम थे जहाँ क़ुरान मजीद की तालीम और दीनियात की तालीम होती थी। और ये भी आपको तारीख में मिलेगा कि उस ज़माने में उस इलाके के गैर मुस्लिम भी उन मकातिब में तालीम हासिल करते थे, और वो पढ़ लिख कर वहाँ से निकलते थे, फिर आगे आला तालीम हासिल करते थे। ऐसे बहुत से लोग इस मुल्क में पाए जाते हैं। लेकिन 47 के बाद आहिस्ता आहिस्ता मकातिब का निज़ाम तनज़ुल का शिकार होता चला गया और वो कमज़ोर होता गया। इधर अंग्रेज़ ने इस मुल्क में आकर इंग्लिश मीडियम स्कूलों की वो बाड़ लगाई कि हर इलाके, हर शहर, गांव तक में उन्होंने इंग्लिश मीडियम स्कूल कायम कर दिए, जहां भारी भरकम फीस के ज़रिए उन्होंने बच्चों की तालीम का अच्छा इंतज़ाम किया। लोग उनसे मुतासिर हुए और अपने बच्चों को वहां भेजना शुरू कर दिया, जिसका नतीजा है कि आज मुसलमानों की बड़ी तादाद दीन से नाबलद है, दीन से दूर है, और दीनी अहकाम मसाइल से नावाकिफ़ है। मकातिब में भेजना बंद कर दिया, ये सोचा कि यहाँ हमारा बच्चा जाएगा तो इसकी ज़िंदगी ख़राब हो जाएगी, मस्जिद के मदरसे में पढ़ेगा, इस्लामी स्कूल में पढ़ेगा तो ये ख़राब हो जाएगा, इसकी उम्र ज़ाय हो जाएगी, इसलिए इसे डाल दो इंग्लिश मीडियम स्कूल। कुछ लोगों ने तो इस तरह अपनी नस्लों की हिफाजत की कि उन्होंने अपने घरों पर किसी आलिम को बुलाकर ट्यूशन करा दिया, दीनियात पढ़वा दी, और बच्चे को कुछ शुद्ध हो गई दीनी इल्म की और दीनी अहकाम मसाइल की। लेकिन अक्सरियत ऐसे लोगों की है कि जो दीन से नाबलद है। मेरे भाइयों, मकातिब के निज़ाम को मजबूत करने की ज़रूरत है, और मसाजिद के ज़िम्मेदारान की ये ज़िम्मेदारी बनती है कि वो अपने मोहल्ले की मसाजिद में इस्लामी स्कूल कायम करें। आज बहुत सी मस्जिदों में तालीम का निज़ाम है, लेकिन मसला ये है कि अब वो कुल वक्ती नहीं रह गया है। कुल वक्ती का मतलब है कि जो पूरा टाइम स्कूल का होता है उतने टाइम वहाँ तालीम नहीं होती है, क्योंकि बच्चे आम तौर पर स्कूलों में जा रहे हैं, वो प्राइवेट स्कूल में जा रहे हैं या सरकारी स्कूल में जा रहे हैं, और मकातिब में वो पूरा प्राइमरी का निज़ाम कायम भी नहीं है। मगरिब से लेकर इशा तक
بعض مساجد میں تعلیم کا نظم ہے جہاں بچے جا کر قرآن مجید پڑھ لیتے ہیں یا کچھ اردو اور دینیات کی تعلیم حاصل کر لیتے ہیں۔ تو یہی نظام جو مغرب سے عشاء تک بعض مساجد میں چل رہا ہے اسے مزید بڑھانے کی اور اسے مضبوط کرنے کی ضرورت ہے کہ ہمارے بچے کم سے کم گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ دین کی تعلیم روزانہ حاصل کر لیں اور توجہ کے ساتھ ہم وہاں اپنے بچوں کو بھیجیں۔ یہ بہت ضروری ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ 5 سال 6 سال کا بچہ بالکل کورا ہوتا ہے، اس کا ذہن بالکل خالی ہوتا ہے۔ آپ اس عمر میں جو کچھ اس کے ذہن و دماغ میں بٹھا دیں گے وہ ساری زندگی موجود رہے گا، وہ پھر نکلتا نہیں ہے۔ اس لیے وہ عمر جو ہے بچے کی بہت اہم ہوتی ہے۔ اس عمر میں آپ اپنے بچے کے ذہن و دماغ میں دین کی محبت، اسلام کی محبت، اللہ رب العالمین کی توحید کا عقیدہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع، آپ سے محبت، شرک و بدعات سے نفرت، یہ بنیادی چیزیں ہیں جنہیں بچوں کو بتانے کی اور ان کے ذہنوں میں بٹھانے کی ضرورت ہے۔ تو آج مکاتب کے نظام کو قائم کرنا بہت ضروری ہے۔ جو لوگ دین کی تعلیم سے بالکل نابلد ہیں، چاہے وہ دنیاوی اعتبار سے اعلیٰ تعلیم کیوں نہ حاصل کر چکے ہوں، بہترین انگریزی بولتے ہوں، بہت بڑے ڈاکٹر ہوں، انجینئر ہوں، بہت بڑے پروفیسر ہوں، لیکچرر ہوں، سب کچھ ہو سکتے ہیں، لیکن اگر ان کے پاس دین اسلام کا علم نہیں ہے، مسلمان ہیں لیکن دین نہیں جانتے، تو ان پر جہالت کا اطلاق ہوتا ہے کہ وہ آدمی جاہل ہے۔ وہ آدمی پڑھا لکھا ہونے کے باوجود جاہل ہے، کیوں؟ کہ اصل علم سے ناواقف ہے۔ اصل علم کیا ہے؟ یہ دین کا علم ہے۔ یہ جتنے دوسرے علوم ہیں یہ تو فروعات ہیں، یہ اصل نہیں ہیں۔ اصل دینی علم ہے۔ العلم قال اللہ قال رسول، علم تو وہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، جو اللہ اس کے رسول کے احکام سے ناواقف ہو، نہ بلد ہو، جانتا ہی نہ ہو، تو وہ آدمی جاہل ہے، اس پر جہالت کا اطلاق ہوتا ہے۔ اب جاہل کے کئی معانی کتاب و سنت میں آئے ہیں۔ ایک تو وہ عام معنی ہے کہ بے پڑھا آدمی، جو نہ پڑھنا جانتا ہے نہ لکھنا جانتا ہے، اسے جاہل کہا جاتا ہے۔ ایک وہ شخص ہے کہ جو نادان ہے، جانتے ہوئے بھی جاننے کی کوشش نہیں کرتا، سمجھدار ہوتے ہوئے بھی سمجھنے کی کوشش نہیں کرتا، اور صحیح علم حاصل کرنے میں ضد اور ہٹ دھرمی اختیار کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ نہیں، میں تو بہت بڑا انجینئر ہوں، مجھ سے زیادہ کون جانتا ہے؟ میں بہت بڑا ڈاکٹر ہوں، مجھ سے زیادہ کون واقف ہے؟ میں ایسا ہوں، میں ویسا ہوں، میں بہت بڑا فلاں کورٹ کا جج ہوں، بہت بڑا وکیل ہوں، تو مجھ سے زیادہ جاننے والا کون ہے؟ تو ایسا شخص جو ہے، اس کے پاس اگر دین نہیں ہے، دین کا علم نہیں ہے، میں یہ نہیں کہتا کہ وہ عالم فاضل ہو، نہیں، دین کی جو ضروریات ہیں، بنیادی باتیں ہیں، ان کا جاننا تو ہر ایک کے لیے ضروری ہے۔ ہر آدمی کے لیے، ہر مسلمان کے لیے اتنا دینی علم جاننا ضروری ہے کہ اسے عقیدے کا پتہ ہو، نماز، روزے، زکوٰۃ، حج کے احکام و مسائل معلوم ہوں، اپنی گھریلو زندگی میں حلال و حرام کیا ہے اس کا مسئلہ معلوم ہو، تجارت کرتا ہے تو تجارت کے مسائل معلوم ہوں۔ یہ ساری چیزیں ایک مسلمان کے لیے جاننا ضروری ہے۔ ضروری یہ ضروری نہیں کہ ہر آدمی مفتی بنے، ہر آدمی بہت بڑا فاضل و عالم بنے، یہ ضروری نہیں ہے۔ تو کچھ لوگ ہوں جو عالم فاضل بنے اور قوم کی رہنمائی کریں، لیکن دین کی بنیادی باتیں جاننا ہر ایک کے لیے ضروری ہے۔ اب جہالت کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں متعدد مقامات پر کیا ہے۔ اللہ رب العالمین نے انبیاء کی قوموں کے واقعات بیان کیے۔ ایک جگہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، جہاں جہالت اور ایمان ایک دوسرے کے مد مقابل ہیں، یعنی جہاں جہالت ہوگی وہاں ایمان نہیں ہوگا،
जहाँ ईमान होगा वहाँ जहालत नहीं होगी। तो जहालत से बचना और ईमान को और ईमान की तमाम तकाज़ों को पूरा करना ये ज़रूरी है। और जो आदमी ईमान की तकाज़ों को पूरा नहीं करता वो जहालत का शिकार है। और कितने नबियों की कौमें जहालत का शिकार होने की वजह से ही ईमान नहीं लाईं। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फ़रमाया वलव अन्ना नस्सलना इलैहिमुल मलाइका वकल्लमहुमुल मौता वहशरना अलैहिम कुल्ल शैइन कुबुला मा कानू लियुमिनू इल्ला अन यशा अल्लाह वलाकिन अक्सरहुम यजहलून। फरमाया गया अगर हम यानी वो कौमें जिनके सामने दावत पेश की जा रही थी और वो नबी की दावत को कबूल नहीं कर रहे थे, उस कौम के बारे में कहा जा रहा है कि अगर हम उनके पास फरिश्तों को भेज दें और मुर्दों को उनसे बात करवा दें कि मुर्दे उनसे बात करने लगे और हम तमाम मौजूदात को लाकर उनके पास जमा कर दें और उनकी आँखों के सामने ले आए, तब भी ये लोग हरगिज़ ईमान नहीं लाएंगे इल्ला ये कि अगर अल्लाह चाहे। लेकिन इनमें ज़्यादा लोग जहालत का शिकार हैं, इनमें ज़्यादा लोग जहालत का शिकार हैं। तो जहालत ने ईमान कबूल करने से लोगों को रोक दिया, ये इतनी बुरी बला है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के वाक़यात तो आपने पढ़े और सुने होंगे। 950 बरस हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला के दीन की दावत दी, लोगों को दीन की तरफ बुलाया। 950 बरस की मेहनत के नतीजे में चंद ही लोग ईमान लाए थे, यानी 100 का हिस्सा भी पार नहीं किया था। जो लोग कश्ती में उनके साथ सवार थे उनमें मुफस्सिरीन के कौल के मुताबिक 80 या 82 अफराद थे, 100 भी पूरे नहीं थे। 950 बरस की दावत के नतीजे में और मेहनत रात दिन की, दावत कौमी लैलम व नहारा, अल्लाहु अकबर। फरमाते हैं कि मैंने रात दिन लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाया है, रात दिन दावत की, 24 घंटे दावत के काम पर लगा रहा, लेकिन कौम ने सुनी नहीं। उस कौम के बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया, हज़रत नूह कहते हैं वया कौम ला अस्अलुकुम अलैहि माला, ए मेरी कौम मैं तुमसे माल तलब नहीं करता, मैं तुमसे किसी पैसे का मुतमन्नी नहीं हूँ, मैं तुमसे पैसे का सवाल नहीं कर रहा हूँ। इन अजरिया इल्ला अलल्लाह, मेरा जो अजर है वो तो अल्लाह की तरफ से है, मुझे जो कुछ अजर मिलेगा वो मेरे अल्लाह की तरफ से मिलेगा। वमा अना बितारिदिल लदीना आमनू इन्नहुम मुलाकू रब्बिहिम वलाकिन्नी अराकुम कौमन तजहलून। फरमाते हैं कि जो लोग मुसलमान हो गए हैं, ईमान ले आए हैं, मैं उन्हें धुतकार नहीं सकता। कौम का मुतालबा था कि इन्हें हटाओ अपने पास से, जो आपका कहना मान रहे हैं, जो आप पर ईमान ले आए हैं, आपकी दावत कबूल कर ली है, इन्हें अपने पास से हटाइए। तो अल्लाह ने उनसे कहलवाया कि आप इनसे कह दीजिए कि जो लोग ईमान ले आए हैं मैं उन्हें धुतकार नहीं सकता हूँ, और इन्हें तो अपने रब से मुलाकात करनी ही है, ये अल्लाह से मुलाकात करने वाले हैं। वला किन्नी अराकुम कौमन तजहलून, लेकिन मैं ये देख रहा हूँ कि तुम जहालत का शिकार हो। जहालत ही की वजह से मेरे भाइयों कौम नूह के लोग ईमान नहीं लाए। फिर जब तूफ़ान आ गया और हज़रत नूह का बेटा भी उस तूफ़ान की जद में आ गया और हज़रत नूह अल्लाह ताला से दुआ करने लगे बेटे के लिए, तो अल्लाह ताला को ये बात सख्त नागवार गुजरी। अल्लाह ताला को ये बात पसंद नहीं आई कि आपका वो बेटा जो नाफरमान है, अल्लाह का को मानता ही नहीं है, अल्लाह का मुनकिर है, आप उसके लिए दुआ कर रहे हैं, हमने तो उसे आपकी औलाद से खारिज कर दिया, आपके बाल बच्चों से उसे बाहर निकाल दिया है, वो अब आपकी औलाद में से नहीं है। तो क्या कहा, इन्नी अअज़ुका अन तकूना मिनल जाहिलीन। अल्लाह अपने पैगंबर से फरमा रहा है,
कौन पैगंबर जिसने 950 बरस दावत का काम किया, 950 बरस। अल्लाह उस नबी से फरमाता है कि मैं आपको नसीहत करता हूँ कि आप जाहिलों में से ना हो जाए। किस बिना पर? कि उस मुनकिर और मुशरिक और काफिर बेटे के लिए दुआ कर रहे थे, अल्लाह ये मेरा बेटा है, इन्ना बनी मिन अहली व इन्ना वादक अलहक व अंता अहकमुल हाकिमीन, अल्लाह ये मेरा बेटा है, तेरा वादा हक है, तू अहकमुल हाकिमीन है। अल्लाह ने फरमाया इन्नहु लैसा मिन अहलिक, वो आपके अहल में से नहीं है, और आप हमसे किसी ऐसे मामले में सवाल न किया करें जिसके बारे में आप जानते ना हो, और हम आपको नसीहत करते हैं कि आप इस तरह की बात ना करें और जाहिलों में से ना हो जाए। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को नसीहत फरमाई। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के वाक़यात पढ़िए। लूत अलैहिस्सलाम को उनकी कौम ने बहुत सताया, बहुत परेशान किया। अल्लाह ने उनके पास फरिश्ते भेजे इंसानी सूरत में। नूह अलैहिस्सलाम की कौम एक बहुत बुरी बुराई में मुलव्वस थी, बहुत बुरी बुराई में। वो औरतों के बजाय मर्दों की तरफ रागिब होते थे। दो फरिश्ते उनके पास निहायत नौजवान लड़कों की सूरत में आए। पता चला सारी कौम को कि नूह के पास दो जवान लड़के आए हैं। आके घेर लिया उनके घर को। वो कहते हैं कि मेरी बेटियां हैं, मैं तुमसे अपनी बेटियों का निकाह करने के लिए तैयार हूँ, ये तुम क्या कर रहे हो ये? लेकिन कौम ने एक न मानी। जुमला अल्लाह ताला ने जिक्र किया है, अलैसा मिनकुम रजुलुर रशीद, क्या तुम में कोई भला आदमी नहीं है? क्या तुम में कोई समझदार आदमी नहीं है? क्या तुम में कोई बाखलाक आदमी नहीं है? अलैसा मिनकुम रजुलुर रशीद। तो जहां अखलाक ना हो, जहां संजीदगी ना हो, जहां शराफत ना हो, वहां जहालत होती है, वहां हठधर्मी होती है। तो मेरे भाइयों, इन खूबियों को इख्तियार करने की ज़रूरत है कि हम शरीफ बने, संजीदा बने, समझदार बने, अल्लाह और उसके रसूल की बातों को समझने वाले बने, अहकाम को मानने वाले बने, और जहालत को छोड़ दें, जहालत के रास्ते को छोड़ दें, बुराई के रास्ते को छोड़ दें। तो हज़रत लूत फरमाते हैं अलैसा मिनकुम रजुलुर रशीद। अल्लाहु अकबर। मूसा अलैहिस्सलाम की कौम बनी इसराइल, बड़ी बड़ी नेमतों से अल्लाह ने उस कौम को नवाजा, लेकिन नाफरमानियों में उन्होंने हद कर दी, बेशुमार नाफरमानियाँ। अल्लाह ताला ने फरमाया वजावजना बी बनी इसराइल अल-बहर फअतौ अला कौमिन याकुफून अला असनामिहिम याकुफून अला असनामिल लहुम क़ालू या मूसा इजअल लना इलाहन कमा लहुम आलिहा قال انكم قوم تجهلون। जब बनी इसराइल को अल्लाह ने समंदर से पार कर दिया और वो दरिया को पार कर गए, तो उन्होंने एक कौम को देखा कि वो अपने बुतों के पास बैठे हुए हैं। तो हजरत मूसा से कहने लगे ऐ मूसा, हमारे लिए भी इसी तरह का कोई माबूद बना दो, जिस तरह ये लोग अपने माबूदों के पास बैठे हुए हैं, हमारे लिए भी कोई माबूद बना दो। हज़रत मूसा फरमाते हैं इन्नकुम कौमुन तजहलून, तुम तो जाहिल लोग हो। उस कौम को जाहिल करार दिया हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कि तुम तो जाहिल लोग हो। इसी तरह मेरे भाइयों, वो वाकया भी याद करें जो कुरान करीम में ज़िक्र किया गया है कि जब एक आदमी का कत्ल हुआ, कातिल कौन है पता लगाने के लिए कौम मूसा अलैहिस्सलाम के पास आ गई। अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा से फरमाया कि इनसे कहो गाय दबाह करें और उसका खून मक्तूल पर जो कत्ल हुआ है उस पर डाल दें, वो बोलेगा कि उसे किसने कत्ल किया। अब कौम ने सवाल शुरू कर दिए, फजूल के सवाल। गाय जवान हो के बूढ़ी हो, गाय का रंग कैसा हो, वो खेती में काम आने वाली हो कि ना हो, दुबली हो कि मोटी हो, ये बहस शुरू कर दी। अल्लाह का हुक्म है गाय दबाह करो, तुम्हें मालूम हो जाएगा कि इस
मकतूल का कातिल कौन है, इस आदमी को किसने कत्ल किया है। लेकिन वहाँ सवाल पर सवाल शुरू हो गए। तो बहुत ज़्यादा सवाल करना और बेसमझी के सवाल करना, नादानी के सवाल करना, ये भी जहालत है। मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अऊज़ु बिल्लाहि अन अकूना मिनल जाहिलीन, अऊज़ु बिल्लाहि अन अकूना मिनल जाहिलीन, मैं अल्लाह की पनाह में आता हूँ कि मैं जाहिलों में से हो जाऊँ। अल्लाह के नबी मूसा अलैहिस्सलाम ने उस कौम को जाहिल करार दिया। इसी तरह मेरे भाइयों, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का वाक़िया आप पढ़ें। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के भाई, जिन्होंने हज़रत यूसुफ़ को कुएं में डाला था, बाप से जुदा किया था, मिस्र के ताजिर काफ़िले के हाथों बेच दिया था मामूली कीमत लेकर, जब ये क़हत साली का शिकार हुए और अल्लाह ने हज़रत यूसुफ़ को नबूवत और हुकूमत से सरफराज किया, आला मकाम तक पहुँचा दिया, ख्वाब की ताबीर का इल्म दे दिया और अल्लाह ने अपना नबी बनाया। यूसुफ़ अलैहिस्सलाम नबी थे, उनके वालिद भी नबी थे, उनके दादा भी नबी थे, उनके परदादा भी नबी थे। कितनी अहम शख्सियत। हज़रत यूसुफ़ के पास भाई आए, पहचान नहीं सके, सदक़ा व खैरात मांगा, आप हमारी मदद करें, हम पर सदक़ा करें। हज़रत यूसुफ़ ने बहुत सा माल उनको दिया, माल देकर लौटा दिया, कहा फिर आना और अपने सबसे छोटे भाई को भी लेकर आना। फिर आए, माल मता मांगा, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने अब उनका इम्तिहान लिया। वो तो पहचानते भी नहीं थे कि ये अज़ीज़ मिस्र जो इतना बड़ा सखी है, हमें नवाज रहा है, कौन है। भाई जहालत का शिकार थे, या जहालत नादानी के माना में है, नासमझी के माना में है। तो सारे नबी ज़ादे थे, बेपढ़े नहीं थे, सब पढ़े लिखे थे। उनके घर में अल्लाह का कलाम नाजिल होता था, वही का नुज़ूल होता था, नबी ज़ादे थे। यूसुफ़ अलैहिस्सलाम सवाल करते हैं, हल अलिमतुम मा फ़अलतुम बियूसुफ व अखीह इद अंतुम जाहिलून, तुम्हें मालूम है, तुम जानते हो, तुमने अपनी नादानी में यूसुफ़ और उसके भाई के साथ क्या किया था, मालूम है तुम्हें। यहाँ भी लफ्ज़ जाहिल आया है, इद अंतुम जाहिलून, जब तुम जाहिल थे यानी नादान थे, नादानी में तुमने सब किया, तुम्हें याद है, मालूम है तुम्हें कि तुमने क्या किया था। इसी तरह मेरे भाइयों, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत और सीरत के अहवाल वाक़ियात पढ़ें तो मालूम होगा कि कौम ने मक्के में बेहद परेशान किया। कभी कभी तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ज़्यादा अफसरदा होते थे, अफसोस में हो जाते थे, परेशान हो जाते थे ज़हनी तौर पर। अल्लाह ताला ने उस मंज़र को बयान किया, फरमाया, व इन कान कबुरा अलैक इरादुहुम फइन इस्तताअत अन तबतगी नफ़कन फिल अर्द अव सुल्लमन फिस समा। बड़ी अहम आयत है। अल्लाह फरमाता है कि अगर ये लोग आपसे मुंह मोड़ रहे हैं, ये आपसे एराज़ कर रहे हैं, तो आप में अगर ताकत है, आप में अगर कुव्वत है, तो ज़मीन में कोई सुरंग और आसमान में सीढ़ी तलाश कर लें और इनके लिए कोई मौजज़ा ले आएं। हमारी तरफ से नहीं, आप में अगर ताकत है, आप में अगर कुव्वत है, तो ज़मीन में सुरंग और आसमान में सीढ़ी लगाएं और इनके लिए कोई मौजज़ा लेकर आएं। अल्लाह फरमाता है, अगर हम चाहते तो इन सब को हिदायत पर जमा कर देते, अगर हम चाहते तो इन सब को हिदायत पर जमा कर देते। फरमाया, फ़ला तकूनन मिनल जाहिलीन, आयत का आखिरी टुकड़ा, फ़ला तकूनन मिनल जाहिलीन, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप जाहिलों में से मत हो जाइए।
आप नादानी इख्तियार ना कीजिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने ये बात बयान फरमाई कि आप नादानी इख्तियार ना करें, नासमझी इख्तियार ना करें, हालात को समझें। हम आपके लिए हर तरह की आपकी हिफाजत कर रहे हैं, आपको पर वही भेज रहे हैं, आपकी रहनुमाई कर रहे हैं। हालात से आप परेशान ना हों। और आपको बहुत ज़्यादा परेशानी है तो ठीक है, आप में कुदरत और ताकत है, तो फिर ज़मीन में सुरंग और आसमान में सीढ़ी लगाइए और कोई मौजज़ा इनके लिए ले आइए, कोई निशानी ले आइए। अल्लाहु अकबर। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने ख़िताब किया, फ़ला तकूनन मिनल जाहिलीन। यहाँ लफ्ज़ जहालत का मुख्तलिफ तर्जुमा उलमा ने किया है, जिसमें नादानी भी है और दूसरे अल्फाज भी इस्तेमाल किए हैं। लफ्ज़ जहालत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में मुनासिब नहीं है। इसी तरह अल्लाह ताला ने फरमाया, खुदिल अफ़ व अमुर बिल उर्फ, खुदिल अफ़ व अरिद अनिल जाहिलीन। दरगुजर कीजिए, माफ़ी को आम कर दीजिए, व अरिद अनिल जाहिलीन, और जाहिलों से एराज़ कीजिए, किनारा कर लीजिए जाहिलों से। इसी तरह फरमाया, वइज़ा खातबहुमुल जाहिलून क़ालू सलामा। जब जाहिल आपसे मुखातब हों तो सलाम कह के गुजर जाइए, उनसे मुँह मत मारिए, उनसे ज़िद बहस मत कीजिए। तो मेरे भाइयों, जहालत बहुत बड़ी ख़राबी है, तो अपने बच्चों को जहालत से निकालने की कोशिश करें हम। जब बच्चे जाहिल होते हैं दीन से तो वो दहरियत का शिकार होते हैं, वो इल्हाद का शिकार होते हैं, वो नास्तिक हो जाते हैं, वो गुमराह हो जाते हैं, वो मगरबी तहजीब को इख्तियार कर लेते हैं, यूरोपियन तहजीब के मुताबिक ज़िंदगी गुजारना शुरू करते हैं। और ये सब जहालत है, सब नादानी है, और सब अल्लाह ताला को नाराज़ करने वाला मामला है। तो इसलिए हम सब मिलकर अपनी आने वाली नस्ल को इस्लाम पर कायम रखने की कोशिश करें, और इस बात की कोशिश करें कि हमारे बच्चे, हमारी औलादें एक बेहतरीन मुसलमान बने। अल्लाह हम सबको इसकी तौफीक अता फरमाए। अक़ूल क़ौली हाज़ा वअस्तग़फिरुल्लाह लि वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन।